بسم الله الرحمن الرحيم. الكلام حول قسمين النفاق، وهذا القسم من النفاق هو نفاق الأعمال والأخلاق، ولا يمكن الاطلاع على النفاق الأول بعد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، لأنه من الأمور المغيبة، ولا يمكن الاطلاع على مكنونات القلوب. والنفاق الثاني كثير الوقوع، لا سيما في عصرنا، وإليه جاءت الإشارة في الحديث الشريف: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا، إذا أؤمن خان، وإذا حدث كذب، وإذا عاهد غدر، وإذا خاصم فجر. وقال: هم المنافق بطنه، وهم المؤمن فرسه، إلى غير ذلك من الأحاديث. الكلام حول قسمي النفاق، نفاق کی دونوں قسموں کی بابت کلام، یا ہم اس کا ترجمہ کریں گے نفاق کی دونوں قسموں کی وضاحت. وَهَذَا الْقِسْمُ مِنَ النِّفَاقِ هُوَ نِفَاقُ الْأَعْمَالِ وَالْأَخْلَاقِ، نفاق کی یہ قسم نفاق عملی اور اخلاقی ہے. نفاق کی یہ قسم اعمال اور اخلاق کا نفاق ہے، یہ ترجمہ بھی کر سکتے ہیں. ولا يمكن الاطلاع على النفاق الاول، اور نفاق کی پہلی قسم کا جاننا ناممکن ہے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد. لانه من الامور المغیبہ، اس لیے کہ یہ، یعنی نفاق اعتقادی، یہ پوشیدہ چیزوں میں سے ہے. من الامور المغیبہ پوشیدہ چیزوں میں سے ہے. ولا يمكن الاطلاع على مكنونات القلوب، اور ممکن نہیں ہے مطلع ہونا دلوں کے بھیدوں پر. مکنونات، یہ مکنونتن کی جمع ہے، اس کے معنی آتے ہیں راز اور بھید، پوشیدہ بات. اور ممکن نہیں ہے دلوں کی پوشیدہ بات پر مطلع ہو جانا. والنفاق الثانی کثیر الوقوع، اور نفاق کی دوسری قسم کا وجود بہت زیادہ ہے. لا سیما فی عصرنا، خاص طور پر ہمارے زمانے میں. وَإِلَيْهِ جَاءَتِ الْإِشَارَةُ فِي الْحَدِيثِ الشَّرِيفِ، اور اسی کی طرف اشارہ آیا ہے حدیث مبارکہ میں: اربع من کن فیہ کان منافقا خالصا، کہ جس شخص میں چار باتیں ہوں، کان منافقا خالصا، وہ پکا منافق ہے. اذا تومن خانہ، نمبر ایک، جب اس کے پاس امانت رکھی جائے تو خیانت کرے. وَإِذَا حَدَّثَ كَذَبَ، اور جب وہ بات کرے تو جھوٹ بولے. وَإِذَا عَاهَدَ غَدَرَ، اور جب معاہدہ کرے تو عہد شکنی کرے. وَإِذَا خَاصَمَ فَجَرَ، اور جب جھگڑا کرے تو گالیاں دے. وَقَالَ، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: منافق کا اصل مقصد اس کا پیٹ ہے. حمن، اس کے معنی آتے ہیں نصب العین یا مقصد اصلی. منافق کا مقصد اصلی اس کا پیٹ ہے. وہم المؤمن فرسو، اور مؤمن کا مقصد اصلی اس کا گھوڑا ہے. اس کے علاوہ دیگر احادیث. شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے الکلام حول قسم النفاق میں نفاق کی جو ماقبل میں مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے دو قسمیں بیان کی ہیں، ایک نفاق عملی بیان کی ہے اور ایک نفاق اعتقادی، یہ دو قسمیں مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کی ہیں. پھر نفاق عملی کی مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے چھ شکلیں بیان کی تھی. مصنف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ جو قسم ہے، یعنی جس کی ہم نے چھ شکلیں بیان کی ہیں، یہ نفاق عملی اور نفاق اخلاقی کہلاتی ہے. عمل اور نفاق کا نفاق جو ہے وہ اس کو کہا جاتا ہے. اور اس کو نفاق عملی اور نفاق اخلاقی کہتے کیوں ہیں؟ تو وجہ دراصل یہ ہے کہ ان چیزوں کا جو اظہار ہے وہ انسان کے عمل سے ہوتا ہے، تو نفاق عملی اور نفاق اخلاقی اس کو کہا جاتا ہے. نفاق اعتقادی کا جو اظہار ہے وہ اعمال سے قطن نہیں ہوتا، اس کا جو تعلق ہے وہ دل کے ساتھ ہے،
बल्कि आमाल में तो मुनाफिक मुसलमान से कहीं ज़्यादा अच्छा होता है। वो नमाजें भी खूब पढ़ेगा, ज़कात भी खूब देगा, लोगों से बहुत अच्छे अखलाक से भी पेश आएगा। वो हर तरीके से अपने निफाक को चूँकि छुपाना चाहता है, इसलिए आमाल के एतबार से जो एतिकादी मुनाफिक होगा वो आमाल के एतबार से बज़ाहिर बड़ा अच्छा मालूम होता है। बहरहाल ये जो किस्में शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह ने बयान की हैं ये निफाक़े अमली की किस्में बयान की हैं। आगे फरमाते हैं वला यमकिनुल इत्तिला अला निफाक़ अल अव्वली बादा सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निफाक़े एतिकादी पर मुत्तला होना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मुमकिन ही नहीं रहा, इसलिए कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक ज़िंदा थे तो वही के ज़रिए से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया जाता था कि कौन मुनाफिक है कौन मुनाफिक नहीं है। अब चूँकि वही का सिलसिला बंद हो गया, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई किसी के निफाक एतिकादी पर मुत्तला हो ही नहीं सकता कि दिल के अंदर उसके चल क्या रहा है, वो दिल से इस्लाम कबूल कर चुका है या दिल जो है उसका वो काफिरों की तरफ है। वन निफाक उस्सानी कसीरुल वुकू फरमाते हैं दूसरा जो निफाक है यानी निफाक अमली ये कसीरुल वुकू है, यानी हमारे ज़माने में ख़ास तौर पर निफाक अमली बहुत सा पाया जाता है। शौस रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि निफाक अमली की तरफ ही इशारा करते हुए हदीस शरीफ में ये बात फरमाई गई है कि जिस आदमी के अंदर चार खसलतें होंगी वो पक्का मुनाफिक होगा। तो यहाँ पर जो है फरमाया गया कि जिस आदमी के अंदर चार खसलतें हैं वो पक्का मुनाफिक है। यहाँ पर मुनाफिक से मुराद मुनाफिक अमली है, मुनाफिक एतिकादी यहाँ पर मुराद नहीं है। ये जो है अलामतें गोया के बताई गई है मुनाफिक अमली की, और वो अलामतें क्या हैं, वो चार अलामतें हैं। नंबर एक, जब उसको कोई अमानत दी जाए तो वो उसमें खयानत करे। नंबर दो, जब बात करे तो झूठ बोले। नंबर तीन, जब मुआहिदा करे तो हद शिकनी करे। और जब वो किसी से लड़ाई झगड़ा करे तो गालियाँ बके। तो ये जो अलामत है ये निफाक अमली की अलामत है, निफाक एतिकादी की अलामत ये नहीं है। निफाक अमली का तो आमाल से इन आमाल के ज़रिए से पता लग सकता है, लेकिन निफाक एतिकादी का पता नहीं चल सकता है। शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह ने दूसरी एक हदीस पेश की है निफाक अमली की पहचान में, वक़ाल हम्मुल मुनाफिक बतनु व हम्मुल मुमिनी फरसु, के मुनाफिक का जो मतमह नज़र होता है, मुनाफिक का जो नस्बुल आयन होता है वो पेट होता है, यानी अपने पेट के लिए और खाने पीने के लिए बस सारी चीज़ें वो करता है। और मुसलमान का पक्के जो सच्चा मोमिन होता है उसका मतमह नज़र फ़र्ज़ होता है यानी जिहाद होता है, और उसके ज़रिए से इलाए करीमतुल्लाह उसका मकसद होता है। हज़रत मुफ्ती अमीन साहब रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस के मुतालिक लिखा है कि शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह ने ये जो हदीस ज़िक्र की है ये हदीस बहुत तलाश करने के बाद भी किसी हदीस की किताब में मिल नहीं पाई है। हमारे उर्फ में एक चीज़ है, हम बोलते हैं किसी को फासिक, और हदीस शरीफ में भी फिस्क का जिक्र आया है। तो निफाक अमली ये फिस्क नहीं है, दोनों में फ़र्क है। निफाक अमली जो होता है वो अलग है और फिस्क जो है वो अलग है। फिस्क का मफहूम ये होता है कि आदमी गुनाह तो करे लेकिन अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत उसके दिल के अंदर मौजूद हो, और गुनाह करने के बाद उसको तौबा की तौफीक भी हो, और उसको जो है गुनाह करने पर सुकून न मिलता हो बल्कि बेचैनी उसके अंदर गुनाह करने पर हो, अगरचे गुनाह का इर्तिकाब वो करता है, तो ये तो फिस्क कहलाता है। और ये जो है निफाक अमली वाला मसला, ये इसमें क्या होता है कि एक तो अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत उस दर्जे की आदमी के दिल के अंदर नहीं होती, दूसरा ये कि खिलाफ शरा काम करने पर उसको कोई अफसोस और नदामत नहीं होती बल्कि वो खुश होता है, गोया के आमाल की उसके यहाँ कोई हैसियत ही नहीं होती है और अल्लाह की रज़ा और नाराज़गी की कोई हैसियत उसके यहाँ नहीं होती है। तो ये असल निफाक अमली कहलाता है। और फिस्क जो है वो अगरचे गुनाहों का मुर्तकिब होता है, फिस्क में भी आदमी जिसको फासिक कहा जाता है, लेकिन बहरहाल ईमान जो है उसका अल्लाह पर पुख्ता।